तो हेलो दोस्तों, अभी हमने ये नया मोबाइल लिया है तो इसका आज रिव्यू करने वाले हैं। पीछे पलटाइए प्लीज़। इसका नाम है Realme 11 जो कि अभी लॉन्च हुआ है। बहुत ही अच्छा मोबाइल है दोस्तों। मैंने 10 दिन यूज़ करके देखा है। इसमें नो लैग है, गेमिंग अच्छे से कर सकते हो आप, अच्छा प्रोसेसर है। बस हाँ, गेमिंग में ज़्यादा टाइम तक आप गेमिंग नहीं कर सकते। जैसे 6-7 घंटे आप इसको खेलोगे तो बहुत हीट करेगा। और बाकी सब दोस्तों, सबसे अच्छा फीचर है इसका कैमरा और इसका लुक, जो कि बहुत एक्सपेंसिव लगता है और आपके हाथ में पकड़ने में एक अलग फील आ रहा है। देखिए इस कर्व डिस्प्ले है इसमें। और ऐसे रिव्यू के लिए फॉलो करें, लाइक करें।